ये भी बीत जाएगा। एक दिन बादशाह अकबर बहुत चिंतनशील मूड में थे। दरबार में सन्नाटा था। अकबर सिंहासन पर बैठे हुए दूर किसी ख्याल में खोए लग रहे थे। बीरबल ने उनकी हालत देखी तो धीरे से पूछा, जहांपनाह, आज आप इतने गंभीर क्यों हैं? अकबर ने गहरी सांस ली और कहा, बीरबल, जीवन बड़ा अजीब है। कभी खुशियां इतनी अधिक होती हैं कि लगता है सारी दुनिया अपने कब्जे में है। कभी गम इतना गहरा होता है कि लगता है अब कुछ भी अच्छा नहीं होगा। क्या कोई ऐसा शब्द या वाक्य हो सकता है जो खुश व्यक्ति को थोड़ा दुखी कर दे और दुखी व्यक्ति को थोड़ा सुकून दे? बीरबल ने ध्यान से सुना। अकबर ने आगे कहा, मैं चाहता हूं कि तुम मुझे ऐसा एक वाक्य दो जो हर परिस्थिति में काम आए, खुशी में भी और गम में भी। बीरबल कुछ पल चुप रहे, फिर बोले, जहांपनाह, मुझे एक रात का समय दीजिए, कल मैं आपको वह वाक्य प्रस्तुत करूंगा। अकबर ने अनुमति दे दी। बीरबल उस रात बहुत देर तक सोचते रहे। वे बाग में टहलते रहे, आसमान की ओर देखते रहे। सुबह होते होते उन्हें उत्तर मिल गया। अगले दिन दरबार लगा। अकबर और सभी दरबारी प्रतीक्षा कर रहे थे। बीरबल ने एक सादे कागज पर कुछ लिखा और उसे अकबर के हाथों में थमा दिया। अकबर ने कागज खोला। उस पर सिर्फ 4 शब्द लिखे थे, ये भी बीत जाएगा। अकबर ने कई बार पढ़ा, फिर धीरे से बोले, बीरबल, समझाओ। बीरबल ने कहा, जहांपनाह, जब मनुष्य बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि उसकी खुशी हमेशा रहेगी, तब यदि वह ये शब्द पढ़े, ये भी बीत जाएगा, तो उसे याद आता है कि जीवन परिवर्तनशील है। खुशी स्थायी नहीं। इससे वह अभिमान में नहीं रहता और विनम्र बना रहता है। खुशी में थोड़ा संतुलन आ जाता है। और जब मनुष्य गम में डूबा होता है, उसे लगता है कि उसका दुख कभी खत्म नहीं होगा, तब यही शब्द, ये भी बीत जाएगा, उसे आशा देते हैं। उसे याद दिलाते हैं कि समय बदलेगा, ये कठिन घड़ी भी गुजर जाएगी। इससे उसे धैर्य और हिम्मत मिलती है। अकबर की आंखें भर आईं। उन्होंने कई बार कागज को देखा और फिर बीरबल की ओर देखते हुए बोले, तुमने जीवन का सबसे बड़ा सत्य इन 4 शब्दों में समेट दिया। ये वाक्य सचमुच जादुई है। दरबार में सन्नाटा छा गया। लोग गहरी सोच में पड़ गए। अकबर ने उस कागज को अपने पास सुरक्षित रख लिया। उन्होंने कहा, मैं इस वाक्य को हमेशा अपने पास रखूंगा। जब भी खुशी में बावला होने लगूं या गम में टूटने लगूं, ये शब्द मुझे संतुलन में रखेंगे।